चर्चित मेडिकेयर, जहां रेंट पर और खरीदने के लिए मिलते हैं संपूर्ण मेडिकल इक्विपमेंट्स, साथ ही आईसीयू केयर और बुजुर्गों की सेवा घर पर करने के लिए एक्सपर्ट नर्सिंग स्टाफ भी। मेडिकल ऑक्सीजन सिलेंडर भी उपलब्ध। चर्चित मेडिकेयर, 24 घंटे आपकी सेवा में। यहाँ पे रेल का इतिहास सभी को मिलेगा कि रेल कैसे भारत के अंदर आई और किस तरह कहाँ का कितने आयाम इसने तय किए। एक जो कोयले से चलना शुरू हुई थी, अलग तरह के सिग्नल सिस्टम पे शुरू हुई थी, वो आज जाके इलेक्ट्रिक और बुलेट ट्रेन की बातें कर रहे हैं, वहाँ तक हम पहुँचे हैं। इसमें जब से शुरू हुई है ईयर वाइज भी चीज़ें दिखा रखी हैं। और रेलवे में जो अलग अलग वर्क काम करते हैं, जैसे सिग्नल विभाग है, इंजीनियरिंग विभाग है, वाणिज्य है, जो जिस तरह की टिकटिंग होती है, सिग्नल किस तरह के होते हैं, इलेक्ट्रिक किस तरह का होता है, वो सारा यहाँ प्रदर्शित किया हुआ है। हमारे यहाँ पे शॉर्ट फिल्म भी दिखाई जाएगी और बाहर जो टॉय ट्रेन देख रहे हैं बच्चों को भी पसंद आएगी। यहाँ पे शायद अजमेर में इस तरह की व्यवस्था नहीं है। एक नया एक धरोहर अजमेर के लिए ये रेल म्यूजियम रहेगा। बच्चों को टॉय ट्रेन देखने को मिलेगी, नहीं बैठने को भी मिलेगी उसमें। और यहाँ पे उनको अच्छा भी लगेगा कि किस तरह ट्रेनें शुरू हुई थी और क्या क्या पड़ावों से ये निकली है, आज जिस स्थिति में पहुँचे हैं तो उस समय पहले क्या होता था, वो सब कुछ यहाँ पे जानकारी पूरी मिलेगी। कितने बजे से कितने बजे तक ओपन रहेगा? ये अभी जो कोविड गाइडलाइंस के अनुसार ही हम इसको रेगुलेट कर रहे हैं, तो अभी 9 से 3 अभी रहेगा और आगे जैसे भी जितनी छूट मिलती जाएगी उसके अनुसार इसकी टाइमिंग्स पे रिव्यू करेंगे। इनके चार्जेस क्या अभी रहेंगे? अभी यहाँ पे 50 रुपये टिकट रखी गई है, इसमें कि उसका प्रदर्शन और ये टॉय ट्रेन के 50 रुपीज़ रखे गए हैं। एंट्री अभी फ्री है 15 दिन के लिए, फिर 15 डेज के बाद में 20 रुपये है एडल्ट के लिए और चाइल्ड के लिए उसमें डिस्काउंट है 10 रुपीज़ पे। सर इस म्यूजियम में क्या क्या देखने के लिए पुराने ज़माने के आपको यहाँ पे इंजन दिखेंगे अलग तरह के, जो कोचेस थे अलग तरह के रेलवेज़ के जो धीरे धीरे चेंज होते गए। यहाँ पे आपको इक्विपमेंट्स जो यूज़ होते थे अलग अलग विभागों द्वारा जो किए गए, जो ब्रिटिश पीरियड से चले आ रहे हैं इक्विपमेंट्स यहाँ पे प्रदर्शित जितने हम कर सकते थे वो सारे करवाए गए हैं, जिससे कि सबको इसका इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि कहाँ से ये रेल शुरू हुई थी और आज हम कहाँ तक पहुँचे, तो सारी चीज़ें यहाँ आपको प्रदर्शित मिलेंगी।